ये मेरा ओला गाड़ी है, 17,202 किलोमीटर अभी चला है। इसका अभी तक कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था मेरा। फिर एक दिन क्या हुआ, अभी थोड़ा इधर आगे साइड थोड़ा साउंड आने लगा हैंडल के पास। हमने ये खोल के देखा कि अभी क्या होगा प्रॉब्लम बोल के। इसका इधर नहीं था प्रॉब्लम कुछ भी अंदर का। जब हमने देखा कि इसका जो डिस्क पैड रहता है ना, उधर हम चेंज करे थे लास्ट टाइम एक बार। वो चेंज करने के टाइम उसका जो लॉक रहता है ना, वो लॉक लूज रहा था, इसीलिए वो साउंड आ रहा था। आप इधर ही चेक करो पहले बार, बाद में आप उधर ऊपर खोलने का देखिए।